हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इस्टू कफ की रिजल्ट के बारे में और इसका क्या इफेक्ट है। अगर आपको बहुत लंबे समय से सर्दी है, खांसी है या थोड़ी हांफी सी आती है, एलर्जी सी भी हो जाती है और कफ बन जाता है, तो ये जो सिरप आप इस्टू कफ देख रहे हैं ये बहुत अच्छा सिरप है, बहुत इफेक्टिव सिरप है। इसका ज़्यादा प्राइस भी नहीं है, ये बहुत कम दामों में आने वाला एक इफेक्टिव सिरप है। देखिए, इस्टू कफ सिरप का नाम है इस्टू कफ। इसको यूज किया जा चुका है और यूज करने के बाद ही आपको इसका रिव्यू बताया जा रहा है। देखिए, इसका जो प्राइस है, तो मैं प्राइस की बात करूं तो बहुत ज्यादा नहीं है, 76 रुपए का है ये, लेकिन परिणाम बहुत अच्छे हैं। तो इसको मैं अब खोल के बताऊंगी कि ये सिरप किस तरह से है और किस तरह से आपको लेना है, इसका कलर किस तरह का है, फ्लेवर इसका किस तरह का है। तो या तो आपको इसको दिन में 2 बार लेना है या फिर आपके जो डॉक्टर हैं जिस तरह से आपको सजेस्ट करते हैं आपको उस तरह से इसको लेना है। तो चलिए अब हम इसको खोलेंगे कि ये इस्टू कफ सिरप किस तरह का है, किस तरह से दिखाई देता है। देखिए, ये कुछ इस तरह से ये इस्टू कफ सिरप है। ये देखिए, मैं दिखा दूं आपको कि ये इस्टू कफ सिरप है। कफ में बहुत अच्छा है, आपको कफ रहता है तो ये सिरप आपके कफ को जड़ से दूर करेगा और काफी रिलैक्स मिलेगा। बहुत ज्यादा नहीं कि आपको पूरा सिरप पीने की जरूरत है, आप ज्यादा से ज्यादा इसकी 2 से 3 डोज लेंगे तभी आपको इसमें आराम मिल जाएगा। देखिए, इतना यूज किया जा चुका है और इतने में ही यूज किया है और इसमें इतने में ही इसमें आराम रिलैक्स मिल गया है। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी खांसी से, जुखाम से परेशान रहते हैं तो आप बेझिझक इसको पी सकते हैं, इसका यूज़ कर सकते हैं और हमें रिजल्ट ज़रूर बताइएगा कि क्या रिजल्ट मिला इसका। और आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, इस्टू कफ का रिव्यू अच्छा लगा हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे हम ऐसे ही आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेकर आते रहेंगे। सो थैंक यू फ्रेंड्स।